देखिए फ्रेंड 3.7 वोल्ट बैटरी से बनने वाला ये एम्पलीफायर TPA 8403 का ये एम्पलीफायर है जो कि मैंने सन के बॉक्स में बनाया है। और देख सकते हो यहाँ पर इसका आउटपुट है, यहाँ पर इसका रेड कलर का पावर का बटन है और बाजू में इसका चार्जिंग का ये कनेक्टर दिया हुआ है और साथ ही में यहाँ पर ये एक LED इंडिकेटर दिया हुआ है और साथ ही में आप देख सकते हो ब्लूटूथ पैनल और दो पोटेंशियोमीटर और ये 3 इंच के स्पीकर जो कि 10 वाट के बहुत ही अच्छी क्वालिटी साउंड की मिल रही है हमें यहाँ पर। तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को लाइक करेगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।